हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम बनाने वाले हैं स्लाइम, जो बहुत इजी से बनता है विदाउट बोरैक्स, विदाउट एक्टिवेटर। तो स्लाइम को बनाने के लिए हमको चाहिए एक बाउल, एक स्पून मिक्स करने के लिए, और ये फेविगम जो 5-10 रुपये में मिल जाता है आपके कोई भी शॉप में, फिर बोरोलीन और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर चाहिए। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। तो चलो दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। चलो ग्लास बाउल ले लिया, फिर वो फेविगम हम पूरा डाल देंगे। फिर थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ले लेंगे। ये हमको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ऐड करना है। फिर इसे मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसमें बोरोलीन डालना है, एक साथ में ये ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। फिर इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छी तरीके से मिक्स करते रहना है, करते रहना है। फिर ये धीरे धीरे थिक होता जाएगा। ये आप देख सकते हो दोस्तों, बन रहा है, बन रहा है। इसे ऐसे मिक्स करते जाना है, करते जाना है। फिर थोड़ा सा और बेकिंग पाउडर डाल देंगे हम। फिर मिक्स करते रहना, करते रहना है। फिर हम और थोड़ा सा बोरोलीन डाल देंगे। तो इसे और मिक्स करते रहना है। तो अब देख सकते हो गाइस, थोड़ा हमारा स्लाइम ऑलमोस्ट बन गया है। तो इसे मिक्स करते रहो, करते रहो। फिर और फिर ये फूड कलरिंग आपको चाहिए तो आप स्लाइम को क्रिएटिव बनाने के लिए बहुत सारे कलर्स ऐड कर सकते हो। ये ऑप्शनल है, कुछ ज़रूरी नहीं है फूड कलरिंग। और मैं इतना अच्छा बता रहा हूँ तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द वीडियो। फिर अभी ऑलमोस्ट बन गया है। तो चलो अब इसको हाथ में लेके मिक्स करते हैं, हाथ में। देखो बन गया ऑलमोस्ट। फिर अब स्पून को साइड रख दिया। अभी इसे थोड़ा और मिक्स करने के लिए इसको हाथ में लेके मिक्स करेंगे। इसे हाथ से मिक्स करेंगे। तो इसे अभी हाथ में लेके मिक्स कर देंगे।
देखो गाइस, हमारा स्लाइम बन चुका है। मुझे इसका टेक्सचर बहुत अच्छा लगा क्योंकि मस्त येलो कलर का है। देखो दोस्तों, मस्त बन गया है हमारा स्लाइम। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय।